हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप लोग इंस्टाग्राम के एप्लीकेशन में किसी का स्टोरी देखने के लिए जब आप लोग स्टोरी पे क्लिक करते हैं, तो वहां पर दोस्तों स्टोरी का आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आता है। तो इस प्रॉब्लम को आप लोग किस तरीके से ठीक करेंगे, तो इसके बारे में मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं आप सभी को बताता हूँ कि कैसे आप लोग यहाँ पर इस प्रॉब्लम को ठीक करेंगे। तो यहाँ पर कई बार प्रॉब्लम रहता है कि जब आप किसी का भी स्टोरी देखते हैं, तो वहाँ पर जो स्टोरी है वो चलता है बट आवाज़ बैकग्राउंड पर नहीं आता है। तो इसको ठीक करने के लिए सबसे पहले ना आप लोग अपने मोबाइल में इंस्टाग्राम को अपडेट करिए प्ले स्टोर में जाके, और उसके बाद आपको कुछ सेटिंग्स करनी होगी। तो सेटिंग्स करने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि ये प्रॉब्लम क्यों आता है। तो दोस्तों कभी-कभी ना नेटवर्क इश्यू के कारण ये प्रॉब्लम आता है, या तो फिर हो सकता है कि जो स्टोरी आप लोग देख रहे हैं उसमें यहाँ पर म्यूज़िक ही ना हो, सिर्फ़ और सिर्फ़ फ़ोटो हो, तो इस वजह से आपको प्रॉब्लम आता है। तो सबसे पहले स्टोरी को चेक कर लेना है कि उसमें यहाँ पर आवाज़ है कि नहीं है, ठीक है? और उसके बाद ना आपको सेटिंग्स करना है। यहाँ पर सबसे पहले सेटिंग्स को ओपन करिए, और फिर यहाँ पे आपको नीचे में एप्लीकेशन दिखेगा, तो एप्लीकेशन में क्लिक करिए और सी ऑल एप्लीकेशन में जाइए, और यहाँ पर आने के बाद आपको सर्च बार में क्लिक करना है। इस तरीके से इंस्टाग्राम लिखिए और फिर उसको ओपन करिए। ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरीके से दिखाई देगा। तो दोस्तों आपको यहाँ पे स्टोरेज एंड कैचे का ऑप्शन आता है, तो यहाँ पर आप लोग क्लिक करिए और फिर उसके बाद यहाँ पे आपको क्लियर कैचे करना है दोस्तों, ठीक है? तो क्लियर कैचे करने से पहले ना आप लोग एक और सेटिंग करिए। यहाँ पर परमिशन में जाइए और यहाँ पर आपको सभी परमिशंस को अलाउ करना है। यहाँ पर आप लोग फ़ोन का परमिशन में क्लिक करिए और उसको इस तरीके से अलाउ करिए। तो इसमें आपको जितना परमिशन दिख रहा है, सभी परमिशंस को वन बाय वन क्लिक करके आपको अलाउ कर लेना है। जैसे ही आप अलाउ करेंगे, तो इससे क्या होगा कि आपके फ़ोन में जो परमिशन है वो एक्सेस कर पाएगी इंस्टाग्राम। तो फिर उसके बाद दोस्तों आपको प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो यहाँ पर कभी-कभी ना ऐसा होता है कि परमिशन सेटिंग्स ना होने के कारण आपको ये प्रॉब्लम आता है। तो एक बार ट्राई करके ज़रूर देखिएगा।